दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार और सर दर्द की समस्या को ठीक करने का रामबाण घरेलू इलाज। बदलते मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार और सर दर्द तथा पेट में इन्फेक्शन की समस्या आम सुनने को मिलती है। इन सभी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए लोग कई तरह की दवाइयों का सेवन करते हैं, लेकिन आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर इस नुस्खे के सेवन से आप खुद को और अपने परिवार को स्वस्थ रख सकते हैं। तो आइए बिना किसी देरी के जानते हैं इस घरेलू उपाय को बनाने का तरीका। इसके लिए सबसे पहले हमें लेना है अदरक। अब हमें इस अदरक को कद्दूकस करके इसका रस निकाल लेना है। ये देखिए दोस्तों, हमने ये अदरक का रस निकाल लिया है। अब आपने इसे गैस पर रखकर हल्का सा गर्म कर लेना है। कुछ इस प्रकार से हल्का सा गुनगुना हो जाने के बाद अब आपने इसमें मिलाना है 1 चम्मच शहद। कुछ इस प्रकार से शहद हमारे सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या को ठीक करने में रामबाण का काम करता है। अब हमें कुछ इस प्रकार से इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेनी है। अब अंत में आपने इसमें मिलाना है 2 से 3 चुटकी काली मिर्च पाउडर और इसे भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है कुछ इस प्रकार से। दोस्तों, काली मिर्च पाउडर और अदरक का रस हमारी सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या को ठीक करने में रामबाण का काम करते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद आपका ये नुस्खा तैयार हो चुका है सर्दी, खांसी, जुकाम और सर दर्द की समस्या को ठीक करने के लिए। अब जानते हैं कि हमें इसका सेवन करना कैसे है। दोस्तों, इसे आपने मेरे बताए अनुसार बनाकर और हल्का गुनगुना रहने तक ही तुरंत आपने इसका सेवन कर लेना है। इसका सेवन करने से आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार और सर दर्द की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। दोस्तों, आपने इसका सेवन हर रोज़ सुबह के समय करना है। अगर आपको इन सभी समस्याओं की बहुत ज़्यादा तकलीफ है तो आप इसका सेवन शाम के समय भी कर सकते हैं। इसका सेवन करने से आपकी ये सभी समस्याएं जड़ से खत्म हो जाएंगी। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी प्लीज़ हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसी ही नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।